let me down. Let me down. सो हेलो गाइज एंड वेलकम टू टुडेज वीडियो। तो आज की वीडियो में आपके लिए एक ट्यूटोरियल लाया हूँ जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे PUBG Mobile में क्रैशिंग वेव्स UMP9 की स्किन को बिल्कुल फ्री में रिडीम कर सकते हैं, वो भी सिल्वर फ्रेगमेंट्स के साथ। तो ये जो स्किन है ये इंडियन सर्वर पे अवेलेबल नहीं है करंटली, और इसको लेने के लिए आपको एक VPN को यूज़ करना पड़ेगा और किसी और कंट्री के VPN सर्वर पर आपको जाना पड़ेगा। तो वो सारा प्रोसेस मैं आपको आगे बता दूंगा, बस आप ये वीडियो देखते रहना। चलिए इस वीडियो शुरू करते हैं। सो गाइज UMP9 की क्रैशिंग वेव स्किन को रिडीम करने के लिए आपको सबसे पहले तो एक VPN ऐप की ज़रूरत होगी, क्योंकि वो जो स्किन है ऐसा मैंने आपको बताया वो इंडियन सर्वर्स पे भी करंटली अवेलेबल नहीं है। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे सोलो VPN ऐप को, और इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहाँ से इसको जाके डाउनलोड कर लेना। तो अभी आपने जाके इसको ओपन करना है सोलो VPN ऐप को। तो यहाँ पे आपको सबसे ऊपर एक ऑप्शन आ रही होगी स्विच लोकेशन टू, तो आपने इस पर क्लिक करना है जाके, और जो स्विच लोकेशन टू की ऑप्शन है और थाईलैंड को सिलेक्ट कर लेना है कि थाईलैंड सर्वर पे जो है ये अवेलेबल है, और फिर यहाँ कनेक्ट के बटन पे क्लिक कर देना है। तो इसके बाद जो है VPN ऐप ही आपको जो थाईलैंड के सर्वर से कनेक्ट करेगा, इसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है। सो गाइज एक बार आप जब कनेक्ट हो जाएंगे तो आपको एक ऐसा डिस्कनेक्ट का बटन बन के आ जाएगा, और ऊपर आपको नोटिफिकेशन बार में भी एक नोटिफिकेशन आ जाएगी। तो एक बार जब आप कनेक्ट हो जाएंगे थाईलैंड के VPN से, तो आपने अपना जो ये ऐप है इसको मिनिमाइज करना है और PUBG Mobile को ओपन कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे अभी अपने PUBG Mobile का जो ऐप है उसको ओपन कर लिया है, और अभी मैं VPN से भी कनेक्टेड हूँ। यहाँ पे आप नोटिफिकेशन बार में देख सकते हैं सोलो VPN में दिखा रहा है जो नोटिफिकेशन है। जो भी आप ऐसे VPN से कनेक्ट करके गेम को ओपन करेंगे तो स्टार्ट करने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगेगा, क्योंकि नेट की स्पीड थोड़ी स्लो हो गई होगी, तो थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा आप लोगों को। सो गाइस एक बार आपकी PUBG Mobile ओपन हो जाए तो आपने शॉप पे आ जाना है, और जो रिडीम है वहाँ पे आपने आ जाना है। जब यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको UMP की स्किन दिख जाएगी, क्रैशिंग वेव UMP9। तो यहाँ पे आपको नीचे इसका परचेज का बटन आ जाएगा, तो जहाँ पे आप उसको वहाँ पे जाके क्लिक कर सकते हैं। तो आप इसको आप UC से भी परचेज कर सकते हैं, लेकिन हम सिल्वर फ्रेगमेंट से करेंगे क्योंकि हमें कोई फ्री में चाहिए। तो आप इसको 7 डेज़ के लिए भी ले सकते हैं, सिर्फ 78 फ्रेगमेंट्स के लिए, 30 डेज़ के लिए भी ले सकते हैं, लेकिन मैं आप परमानेंट लूँगा इसको। तो ये देखो मैंने यहाँ पे इसको 672 फ्रेगमेंट्स इसको परचेज कर लिया है। तो मैं जाके इसको अप्लाई कर दूंगा UMP9 की गन की फिनिश को। तो ये देखिएगा यहाँ पे मैंने जो UMP9 की क्रैशिंग वेव फिनिश है इसको भी अप्लाई कर दिया है। सो गाइस आई होप आपको ये वीडियो जो है पसंद आया होगा, और आपको इससे हेल्प मिली होगी, आपको ये गन स्किन मिल गई होगी, क्योंकि PUBG Mobile में अगर आप नॉर्मल क्रेट्स खोलो तो गन स्किन तो बड़ी मुश्किल से मिलते हैं, जूते चप्पल ही मिलते हैं। तो ऐसा हो सकता है कि आपको हेल्पफुल लगा हो। अगर आपको हेल्पफुल लगा वीडियो तो जाके इसको एक लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। एंड थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग।